दोस्तों नमस्कार। मैं डॉक्टर सज्जन निमल साहू और आप सब खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपने देश का नाम, अपने माता पिता का नाम रोशन करते रहें। सर्दी का मौसम है, ज़्यादा अच्छा हो कि खाने पीने का ध्यान रखें। थोड़ी सी शहद, 1 चम्मच या 2 चम्मच, और थोड़ी सी अदरक, इतनी सी, यानी कि आधा इंच से कम, चबा चबा करके हफ्ते में 3 बार ज़रूर लें, ताकि संक्रमण का और वात रोगों का डर न रहे। इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहेगा और कहीं पर भी शरीर में जो हाथ पैर में अकड़न और दर्द हो जाता है या सर्दी का असर हो जाता है, इन तकलीफ़ों से छुटकारा मिल जाएगी। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।